नमस्कार। ये हैं कृष्ण जी के 5 नाम केशव, माधव, बनवारी, गिरधारी और गोपाल। इन 5 नामों को अगले 2 मिनट के अंदर 7 जनों को फॉरवर्ड करें। अगर इस मैसेज को सुनकर आपने अनसुना किया तो कुछ ऐसा होगा जो आपने सोचा भी ना हो, और अगर आपने तुरंत 7 जनों को फॉरवर्ड किया तो 24 घंटे के